ट्रेन vs एरोप्लेन। हाँ तो ट्रेन में सफर करने वालों लाइक ठोको, एरोप्लेन में सफर करने वाले कमेंट, फिर दोनों ही चैनल को सब्सक्राइब ठोको। देखते हैं कौन जीतेगा। इंडिया में हर रोज 2 करोड़ से ज्यादा लोग ट्रेन में सफर करते हैं, जबकि एरोप्लेन में हर दिन 2 से 3 लाख लोग ही सफर करते हैं। तो पॉइंट ट्रेन को। ट्रेन का किराया इतना कम होता है कि एक नॉर्मल व्यक्ति भी सफर कर सकता है, पर कई लोग बिना टिकट के भी सफर करते हैं। एरोप्लेन का किराया इतना होता है कि 1 से 2 महीने की सैलरी भी चली जाती है। कम पैसों में सफर करने का पॉइंट ट्रेन को। एरोप्लेन में सफाई भी ज्यादा, खाना पीना भी फ्री, टाइम की बचत भी करता है। तो 3 पॉइंट एरोप्लेन को। ट्रेन की दुर्घटना में लोग बच भी जाते हैं, लेकिन वही एरोप्लेन में तो I am sorry, Babu. तो पॉइंट ट्रेन को। इंडियन रेलवे हर दिन 400 करोड़ की कमाई करती है, तो वहीं इंडियन एरोप्लेन 9500 करोड़ कमाई करती है। तो पॉइंट एरोप्लेन को। तो विनर इज एरोप्लेन।